एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ मितांशा सक्सेना। अगर आप लोग भी बहुत ज़्यादा कफ से परेशान हैं, घरेलू उपाय कर करके भी परेशान हैं, फिर भी खांसी नहीं जा रही है, तो मैं लेकर आई हूँ एक ऐसी मेडिसिन, ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। उसका नाम है सेटोबल कफ सिरप। ये 2 बॉटल्स हैं, ये तो ख़त्म हो गई है पूरी एंड ये हम न्यू लेकर आए हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है सेटोबल कफ सिरप। ये है 180 ml जो कि आई थी 175 रुपीज़ की, एंड ये है 115 ml जो कि आई है 120 रुपीज़ की। ये काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आपको ड्राई कफ है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। आई स्वेयर, आपका कफ, आपका गला दुखना या जो भी इश्यूज़ हो रहे हैं ना आपको थ्रोट से रिलेटेड, कफ से रिलेटेड, वो विद इन एन आवर ठीक हो जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप ट्राई करो, आप बच्चों को भी दे सकते हो 2.5 ml एंड 2.5 ml आप हाफ ग्लास ऑफ वाटर या फिर थोड़ी सी पानी में ज़रूर देना, थोड़ा सा पानी को गर्म करना एंड फिर उसको 2.5 ml मिक्स करके बच्चे को ज़रूर देना। तो ये बच्चों की खांसी के लिए भी बहुत अच्छा है। मैंने आरिफ को भी दी थी एंड इनफैक्ट मैंने खुद ट्राई करी है, तो ये बहुत अच्छी एंड बहुत इफ़ेक्टिव है। क्योंकि मेरी खांसी, ओ गॉड, हर विंटर में ऐसा हो ही नहीं सकता कि मुझे ऐसी खांसी ना हो जो पूरे 1 महीने चली हो, बट इस साल ऐसा कुछ नहीं हुआ बिकॉज आई गॉट दिस एंड ऑल थैंक्स टू माई डियर देवरानी, जिसने मुझे ये सजेस्ट करी कि आप ये लेना, एंड ये सच में बहुत इफ़ेक्टिव है। थैंक यू यार, सही में थैंक यू। और आप लोग भी ट्राई करें और ऐसे अच्छे वीडियोस के लिए, रिव्यूज़ वीडियोस के लिए मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो बाय बाय, टेक केयर।